हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब? भाई खूब आप सब अच्छे होंगे। और आज की वीडियो हमारे टेस्टिंग के ऊपर, और आप देख सकते हो यार आज हमारे पास कितने सारे डिफरेंट टाइप के पटाखे हैं। इन सभी का टेस्ट करेंगे और फिर देखते हैं वीडियो में कितना मजा आता है। तो फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले देखने को मिलता है हमारा सोनी का स्वीट ड्रीम्स वाला 12 शॉट। देखते हैं ये कैसा चलता है और किस टाइप की इसके अंदर लाइटिंग देखने को मिलता है और कितना मजा आता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा चीमा के इस टाइप के स्काई शॉट। देखते हैं ये कैसे चलते हैं। और इसके बीच में आपको देखने को मिलता है हमारा वॉर जोन वाला स्काई शॉट। देखते हैं ये कैसा चलता है। और उसी के साथ में आपको देखने को मिलता है हमारा इस टाइप का एक किस टाइप का फाउंटेन है। इसका भी टेस्ट करेंगे और देखते हैं ये कैसा चलता है। ऊपर से तो वो उखड़ गया है, कोई बात नहीं, इसका टेस्ट करेंगे और देखते हैं ये कैसा चलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलती है बच्चों की फेवरेट पॉप पॉप। देख सकते हो ये एंग्री बर्ड्स वाली है, वंडर थ्रो वाली पॉप है। देखते हैं ये कैसी चलती है और किस टाइप का इसके अंदर हमें साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलती है इस टाइप की रियलिस्टिक गन। देख सकते हो यार इस टाइप की गन है। देखते हैं ये कैसी चलती है और किस टाइप का इसके अंदर साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा अग्नि बम। यार देख सकते हो इसका नाम है अग्नि बम। देखते हैं ये कैसा चलता है और कितना तेज साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलती है बच्चों का फेवरेट डॉन सुतली। इसका नाम है डॉन सुतली। देखते हैं ये कैसा चलता है और कितना तेज साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा ब्रूस ली की सुतली। देखते हैं ये कैसी चलती है, कितना तेज साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे मर्करी के पेंटास का शॉट। यार पेंटास का शॉट भी यार काफी अच्छे चलते हैं। देखते हैं ये कैसे चलते हैं, किस टाइप का लाइटिंग देखने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे कलरफुल टावर कंपनी के अनार। देखते हैं ये कैसे चलते हैं और किस टाइप का इसके अंदर कलर देखने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है ये हमारे स्टैंडर्ड की कुछ इस टाइप की पेंसिल है। इनका टेस्ट करेंगे और देखते हैं ये कैसी चलती है। दुकान वाला तो बोलता है इसके अंदर मल्टी कलर चलता है। देखते हैं ये कैसी चलती है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा कोऑर्डिनेशन की चक्कर। यार देख सकते हो ये कोऑर्डिनेशन की चक्कर। देखते हैं ये कैसी चलती है, कितनी देर तक चल पाती है और इनकी स्पीड कितनी होती है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे इस टाइप के छोटे छोटे सायरन। देखते हैं ये कैसे चलते हैं और कितनी तेज आवाज सुनने को मिलती है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा वाडीवेल का क्यून वाला इसका शॉट। देखते हैं ये कैसा चलता है और किस टाइप का साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे वाडीवेल की ब्लूड बम। यार काफी अच्छी चलती है वाडीवेल की ब्लूड बम। देखते हैं ये कैसी चलती है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा सनशाइन का स्टार ड्रॉप्स। देखते हैं ये कैसा चलता है। तो चुमन आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले यार अभी देखो अपना भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चुमन आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जो मोड साहब टेस्ट करते हमारे डॉन सुतली का और देखते हैं ये कैसी चलती है। और गाइस ये था हमारा डॉन सुतली। तो जो मोड साहब टेस्ट करते हमारे वाडीवेल के स्काई शॉट का और देखते हैं ये कैसा। और ये चल रहा हमारा वाडीवेल वाला स्काई शॉट। ओ तेरी की यार भयंकर यार जोरदार चला। तो मिलेंगा कैसा लगा? मलिंगा खुश हुआ। और देख सकते हो हमारा मलिंगा खुश हो गया। मुकेम्बो तो खुश हुआ ही हुआ है पर उसी के साथ में मलिंगा भी खुश हो गया। तो चलो फ्रेंड्स नेक्स्ट का टेस्ट करते हैं। तो चलो फ्रेंड्स अब टेस्ट करते हैं हमारे अग्नि बम का और देखते हैं ये कैसा चलता है। और काफी तेज चला हमारा अग्नि बम। तो चुमर साहब टेस्ट करते हमारे चीमा के स्काई शॉट का और देखते हैं ये कैसा और ये चल रहा हमारा चीमा वाला स्काई शॉट। ओ तेरी की यार क्या साउंड सुनने को मिला और क्या लाइटिंग देखने को मिली। आपको इसमें मजा आया तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। तो मिलेंगा खुश हुआ। चलो ना इसका टेस्ट करता हूँ। तो चुप साहब टेस्ट करता हमारे ब्रूस ली की सुतली का और देखते हैं ये कैसी चलती है। इसे कहते हैं छोटा पैकेट बड़ा धमाका। तो चुप साहब टेस्ट करता हमारे मर्करी के पेंटास का शॉट का और देखते हैं ये कैसा। और ये चल रहा हमारा मर्करी का पेंटास का शॉट। और ये तुम्हारा कुछ इस टाइप का। तो जो मोड्स अपडेट करते हमारे सोनी के स्वीट ड्रीम्स वाले 12 शॉट का और देखते हैं ये कैसा चल। और ये चल रहा हमारा सोनी का स्वीट ड्रीम्स वाला 12 शॉट। तेरी की यार ये कुछ अलग ही टाइप का है।
और कुछ इस टाइप का चला हमारा सोनी का स्वीट ड्रीम्स तो मिलेगा। कैसा लगा? मजेदार। चलो ना इसका तो चुप और सब रेस करते हमारे इस मटका नार का और देखते हैं ये कैसा चलता है। ओ तेरी की यार जोरदार चला। इसे कहते हैं छोटा पैकेट बड़ा धमाका। चलो ना इसका टेस्ट करते हैं तो मिलेगा। यस। कैसा लगा? मजेदार जोरदार। चलो टेस्ट तो चुप और सब टेस्ट करते हमारी बड़ी वेल की ब्लूड बम का और देखते हैं ये कैसी चलती है। और ये भी हमारी ठीक ठाक चली है। तो चुप और सब टेस्ट करते हमारी अनार का और देखते हैं ये कैसा चलता है तो मिलेगा। ओ लग गई आग। और ये क्या चल रहा है? नाम बड़े दर्शन छोटे। और देख सकते हो कुछ इस टाइप का चला। आपको ये पसंद आया तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। मुझे तो यार बिल्कुल पसंद नहीं आया। चलो ना इसका टेस्ट कर तो चुप से टेस्ट करते हमारे क्वीन वाला इसका शॉट का और देखते हैं ये कैसा। और ये चल रहा हमारा क्वीन का इसका शॉट छोटा सा। टाइम लेता जा रहा है यार। इस टाइप का तो चुप से टेस्ट करते हैं इस बटरफ्लाई का और देखते हैं ये कैसी चलती है। बटरफ्लाई वाला फाउंटेन तो लगाते हैं इसको आग। काफी कलरफुल है यार, देख सकते हो इस टाइप का है। चलो ना स्टार्ट तो चुप से टेस्ट करते हमारे इस कॉर्नेशन की चक्कर का और देखते हैं ये कैसी चलती है। और ये चल चुकी है। और कुछ इस टाइप की चली। चलो ना इसका तो चूमर सब रेस करते हमारे छोटे से सायरन का और देखते हैं ये कैसा चलता है। और चल चुका है हमारा सायरन और देखते हैं कैसा चलता है। धमाका हो चुका है। और देख सकते हो कुछ छोटा सा सायरन कुछ इस टाइप का चला। चलो ना इसका तो चूमर सब रेस करते हमारे स्टार ड्रॉप्स का और देखते हैं ये कैसा चलता है। ओ ये क्या कर रहा है? रोते रोते चल रहा है। देख सकते हो कुछ इस टाइप का चल रहा है। स्टार दिखाई दे रहे हैं। छोटे छोटे स्टार देखने को मिल रहे हैं इसके अंदर, देख सकते हो। ठीक ठाक था। चलो नेक्स्ट का तो चुप से अपडेट करते हमारे स्टैंडर्ड की मैजिक पेंसिल का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो फटाफट से इसको आग लगाते हैं। और ये क्या हुआ? ओ तेरी यार गिली हो गई ये देख सकते हो काफी हेवी लाइटिंग है। देख सकते हो कुछ इस टाइप की यार लाइटिंग। देखो यार लाइटिंग। और मलिंगा भी डर गया हमारा, एकदम से चली गया। और लाइटिंग यार सच में यार ये एक नंबर की अब तक की यार सबसे बेस्ट पेंसिल है लगी है। तो ये है हमारी स्टैंडर्ड की। तो आपको मिले तो आप जरूर करना। चलो फ्रेंड्स नेक्स्ट कार्ड तो जो फ्रेंड्स अपडेट करते हमारे एंग्री बर्ड्स वाले थ्रो पॉपअप का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो फटाफट से टेस्ट करते हैं। ओ तेरी की यार काफी तेज चल रही है। ओ तेरी देख सकते हो ये तो फूटी नहीं। ओ तेरी ओ तेज। एक और काफी तेज है, देख सकते हो। ऐसा करो सबको एक साथ बोल दो। ओ तेरी यार देख सकते हो काफी तेज चली। आपको इसमें मजा आया तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना तो मिलेगा। चलो ना इसका टेस्ट करो। अब इसको मत उड़को। तो चुप अपडेट करते हैं इस गन का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो मिलेगा फटाफट से टेस्ट करो। और ये क्या हो रहा है? देख सकते हो यार मिलेगा कुछ चल ही नहीं रहा है। क्या हो रहा है? ओ तेरी चलना स्टार्ट हुई। और तेरी देख सकते हो काफी अच्छा साउंड है। खत्म। और काफी अच्छी चीज है। और देख सकते हो यार आगे से धुआं निकल रहा है यार। गन यार सच में यार एक नंबर है। एंटीक पीस है। आगे से बुलेट निकले इसलिए धुआं निकल रहा है। आगे से बुलेट निकले इसलिए धुआं निकल रहा है। तो बोलेगा चलो नेक्स्ट का टेस्ट करते हैं। नेक्स्ट का टेस्ट क्या वीडियो खत्म करते हैं ना।
तो गाइस आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल बनाना, सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं ऐसे ही धमाकेदार वीडियो में। चलो देख, टाटा, बाय बाय। तब तक के लिए #राजस्थान साइनिंग।